कि स्टूडेंट रोज 10 घंटे पढ़ता है फिर भी 70 नंबर आते हैं और दूसरा सिर्फ 4 से 5 घंटा पढ़ता है लेकिन 95% स्कोर करता है। क्या दूसरा इंसान जीनियस है? नहीं, फर्क सिर्फ इस चीज का है, हार्ड वर्क नहीं, स्मार्ट वर्क। अगर आज के बाद भी तुम पुराने तरीके से पढ़ोगे तो जितना भी समय लगाओगे रिजल्ट वैसा ही आएगा। इस वीडियो में मैं तुम्हें सिर्फ 7 स्मार्ट स्टडी टेक्निक्स बताने वाला हूँ जिसे टॉपर्स इस्तेमाल करते हैं। अगर इन्हें सिर्फ 15 दिन भी फॉलो कर लिया तो तुम्हारी पढ़ाई पूरी तरह बदल सकती है। और दोस्तों, नंबर 6 और नंबर 7 टिप्स जरूर पूरा देखें, क्योंकि अगर वो नहीं देखेंगे तो ये सब देखने का कोई फायदा ही नहीं होगा। क्योंकि नंबर 6 और नंबर 7 टिप्स बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है। नंबर 1 टिप, घंटों मत गिनो, आउटपुट गिनो। सबसे बड़ी गलती क्या है? मैं आज 8 घंटा पढ़ा, लेकिन सवाल ये है सीखा कितना? मान लो तुमने 5 घंटा किताब खोलकर बैठे रहे लेकिन याद सिर्फ 20% हुआ। दूसरी तरफ कोई 2 घंटे पूरी फोकस से पढ़ा और 80% याद कर लिया। अब असली विनर कौन? इसलिए टाइम नहीं, डेली टारगेट बनाओ। जैसे आज चैप्टर फिनिश करना, 20 क्वेश्चन सॉल्व करना और 30 MCQ परफेक्ट करने हैं। आउटपुट मैटर्स है, टाइम नहीं। नंबर 2, एक्टिव रिकॉल। दिमाग को मजबूर करो याद करने के लिए। अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, बार बार बुक पढ़ते रहते हैं लेकिन दिमाग सोचता है ये तो पहले देखा हुआ है और एग्जाम हॉल में सब भूल जाता है। अब स्मार्ट तरीका, चैप्टर पढ़ो, फिर बुक बंद करो और खुद से पूछो मैंने अभी क्या पढ़ा। अगर जवाब नहीं दे पा रहे मतलब अभी याद नहीं हुआ, इसे कहते हैं एक्टिव रिकॉल। एग्जाम्पल, अगर बायोलॉजी में हर्ट पढ़ा तो बुक बंद करके खुद से ड्रॉ करो और खुद को टीचर बन के समझाओ। यही टेक्निक मेमोरी को कई गुना स्ट्रॉन्ग बनाती है। 3, स्पेस रिपीटेशन। भूलने से पहले दोबारा पढ़ो। एक रिसर्च के अनुसार हम 24 घंटा में सीखी हुई आधी चीजों को भूल जाते हैं। तो सोल्यूशन क्या है? रिवीजन, लेकिन स्मार्ट रिवीजन। आज पढ़ा, कल 10 मिनट रिवीजन, फिर 3 दिन बाद, फिर 7 दिन बाद, फिर 15 दिन बाद। बस इतना करने से चैप्टर महीने तक याद रह सकता है। टॉपर यही करते हैं। 4, पोमोडोरो टेक्निक। 25 मिनट का जादू। अगर पढ़ते पढ़ते बार बार मोबाइल देखने का मन करता है तो ये टेक्निक तुम्हारे लिए है। 25 मिनट सिर्फ पढ़ाई, कोई व्हाट्सएप नहीं, कोई इंस्टाग्राम नहीं, कुछ नहीं। फिर 5 मिनट ब्रेक, 4 सेशन पूरे, फिर 20 मिनट का बड़ा ब्रेक। दिमाग फ्रेश रहेगा, फोकस भी बढ़ेगा और बोर भी नहीं होगे। नंबर 5 टेक्निक, 80/20 रूल। सबसे ज्यादा मार्क्स देने वाला टॉपिक्स पढ़ो। याद रखना, हर चैप्टर बराबर इंपॉर्टेंट नहीं होता है। एग्जाम में कुछ टॉपिक्स बार बार रिपीट होते रहते हैं, उन्हें पहले पढ़ो। एग्जाम्पल, अगर पिछले 10 साल में पेपर में कोई टॉपिक 8 बार आया है तो उसे इग्नोर करना सबसे बड़ी गलती होगी। स्मार्ट स्टूडेंट पहले हाई वेटेज टॉपिक्स को कंप्लीट करते हैं, फिर बाकी चैप्टर्स। अब नंबर 6 टेक्निक, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, खुद को टीचर समझो। अगर कोई टॉपिक सच में समझना है तो उसे किसी और को समझाओ, भले सामने कोई हो या नहीं। मिरर के सामने खड़े होकर पढ़ाओ या अपने छोटे भाई बहन को पढ़ाओ। अगर एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे तो समझ लो तुम्हें खुद भी टॉपिक पूरी तरह नहीं आया। नंबर 7 टेक्निक, मोबाइल को दुश्मन नहीं टूल बनाओ। फोन खराब नहीं है, गलत इस्तेमाल खराब है। इंस्टाग्राम पे 2 घंटा स्क्रॉल करने के बजाय यूट्यूब पर कंसेप्ट वीडियो देखो, फ्लैश कार्ड बनाओ, मॉक टेस्ट दो, नोट से करो। मोबाइल तुम्हारा टाइम वेस्ट भी कर सकता है और रैंक इम्प्रूव भी। और याद रखना, एग्जाम में वही नहीं जीता जो सबसे ज्यादा पढ़ता, जीतता वो है जो सबसे सही तरीके से पढ़ता है। आज से हार्ड वर्क बंद करो लेकिन उसे स्मार्ट वर्क के साथ जोड़ो। 1 महीने बाद तुम्हें खुद अपने अंदर फर्क दिखाई देगा। तो इसे अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर करना जो दिन रात पढ़ते हैं लेकिन रिजल्ट नहीं आता। और दोस्तों, अगर आपको सच में सीखने को मिला तभी चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। और स्मार्ट स्टडी कल से नहीं, आज से ही शुरू कर दो, क्योंकि कल कभी नहीं आता।